गुड मॉर्निंग क्लास 8। तो टुडे वी विल रीड द एक्सरसाइज 1D। आज 1D करना है हमको बेटा। एंड वी हैव डन ऑलरेडी क्वेश्चन एक्सरसाइज 1C, 1A, 1B। सो आई एम नॉट टेलिंग द प्रॉपर्टीज बिहाइंड दिस चैप्टर बिकॉज दे आर अप्रोक्सीमेटली सेम, बट द डिफरेंस इज वी हैव रीड अबाउट एडिशन सब्ट्रैक्शन प्रॉपर्टीज एंड इन दिस वी विल अप्लाई multiplication property and remaining even the name of the properties are even same, the difference is just the word is used multiplication in this instead of addition or subtraction. So and you have already read this in previous class, means in class 7 you read the multiplicative property and multiplicative closure property and everything, but with integers, and now this is in rational numbers. So there is not much difference in rational number and integers because there is the basic difference in integers are in the whole numbers means 1, 2, 4, minus 2, minus 4, and in rational number you know that there is a kind of fraction. Rational number is a kind of fraction, but the condition is 2 should be not equal to 0, which denominator should never be 0. So what you have to do, you have to just multiply in question 1, the written, there is written in question 1, find each of the following product. Product means multiply. What is the product? Product means multiplication in mass terms, it means multiplication. You have to find the product. The question number 1 is given that 3 upon 5 into minus 7 upon 8. Look at the board. 3 upon 5 into minus 7 upon 8. Here it is given one question about multiplication and how you will solve this. You have to just multiply the numerator from numerator and denominator from denominator. Okay. You have to multiply from numerator to numerator and denominator to denominator. Let's multiply this. 3 7 is 20. 1 into 7, 21, and 5 is 40. And you have read that if there is an integer containing minus sign or ratio number containing minus sign and you multiply it with a positive sign, the ratio number will become negative. ठीक है? तो हिंदी में भी समझ लो भाई, हिंदी में बोल रहा हूँ कि if अगर positive ratio number को अगर आप negative ratio number से multiply करते हो बेटा, तो आपको result में negative ratio number ही मिलता है. मैटर नहीं करता कि जो निगेटिव है उसके साइन बटन मतलब नंबर ये 7 बड़ा है या 3 बड़ा है, ये मैटर नहीं करता इस लाइन में. ठीक है, मल्टीप्लिकेशन में ये मैटर नहीं करता, ये सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन मैटर करता है. बार बार मैं बोल रहा हूँ आपको, प्लीज रिमेम्बर दिस कि मल्टीप्लिकेशन भी बिल्कुल मैटर नहीं करता. ठीक है, अगर मल्टीप्लिकेशन का मतलब होता है लड़ाई भैया, तो लड़ाई अगर आप करोगे तो सब तो कूटना ही है. ठीक है, तो मतलब लड़ाई करने का तो नुकसान होना है, निगेटिव नहीं आएगा, दोनों का ही निगेटिव होना. यानी कि आपको रिजल्ट मिलना माइनस में. तो आपको ये मल्टीप्लाई हो गया. अब आप देख रहे हैं कि ये मल्टीप्लाई हो गया, तो क्या कैन बी कन्वर्टेड इनटू स्मॉलेस्ट फॉर्म और कैन बी कन्वर्टेड इनटू व्हाट यू से स्टैंडर्ड फॉर्म? क्या इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं या इट इज ऑलरेडी इन स्टैंडर्ड फॉर्म? तो हमें कॉमन फैक्टर पूछना होगा. अगर आपको फाइंड द कॉमन फैक्टर ऑफ 21 एंड 40, कैन यू फाइंड द कॉमन फैक्टर ऑफ 21 एंड 40? Can you name any number which will divide 21 as well as 40? क्या आप कोई ऐसा नंबर बता सकते हो जिसे 21 भी डिवाइड हो और 40 भी डिवाइड हो? Is there any number? No beta. We cannot find a common factor of 21. तो नहीं मिलेगा, कोई ऐसा नंबर है ही नहीं जो मिलेगा आंसर. तो this is the standard form of this number and this is your answer. Clear? तो in this way you will solve question 1 and similarly question 2 you have to verify. Means you have to prove LHS is equal to RHS given है, और अगर आपका verify नहीं होगा मतलब आप कहीं भूल कर रहे हो, verify करना है मतलब वो है equal, but you have to prove this वो equal है. Okay, ठीक है. तो just you have what you have to do, you have to just solve it by giving a statement, simple statement LHS and RHS. Okay, just I am writing the question on the board, watch carefully and here it is the sum. Minus 5 by 9 into 3 upon 7.
watching what is written on the board. Just a mirror image, and you can see a mirror image. You can see here written 3 upon 7 and minus 5 upon 9, and here it is written 5 upon 9 and 3 upon 7. इधर क्या है ना बेटा, ठीक है? और ये equal to भी लिखा हुआ है यहाँ पे, यानी कि आप देख के पता चल जाएगा ये equal to. अब मैंने बताया ना आपको कि अब 3 into 2 करो और फिर 2 into 3 करो, टेबल पढ़ लो, 3 2 चार करो या 2 3 जा, you will get the same answer. Similarly this is based on the property as well, ठीक है? तो you will solve it easily. आपको proof करना हो या आपको मुझे आपको do, you have to do first, you have to write the LHS and multiply this, then after doing that write RHS and multiply this, and you will find that LHS is equal to RHS. What the magic? That's right. ना तेरे को क्या बोलनी है? So we will see the key answer. Clear? तो ये then question number 2 also done. Then question 3 same verification based on the properties. Question 4 fill the blanks. ये भी आप कर लोगे ना? Fill the blanks भी आप कर लोगे. बहुत सिंपल है. Okay. Question 2, 1, 2 तो we have done. We have done question 1, we have done question 2, we have done question 3. तीनों क्वेश्चन पढ़ते लिखे हुए थर्ड भी क्वेश्चन वेरीफाई है और उन प्रॉपर्टीज के लिए जैसे a by b into b c by d into e by f is equal to a by b with the bracket c by d into d by a by f की आपको शायद पहले ही बता चुका हूँ, दोबारा आपको हिंट कर दे रहा हूँ क्वेश्चन के माध्यम से, क्वेश्चन के मीडियम से. ओके नाउ कमिंग ऑन क्वेश्चन नंबर 4. क्वेश्चन नंबर 4 आपको बता रहे हैं द फुल एंड द ग्लास इन द क्वेश्चन -23 अपॉन 17 एंड 18 upon 35 is equal to 18 upon 35 into भाई जुड़वा भाई है, there are twins, you can watch it. This is they are twins. अभी आपने मेरी फाइल पीछे पढ़ा था ना, जैसे आप देख रहे थे कि मेरा इमेज लग रहा था, तो सेम है बेटा. और कुछ है तो बिना सॉल्व के आप बंद करके लिखोगे, ठीक है? तो सही है, लिखना बस आगे से, तो आप इसको लिख सकते हो इजीली. ये 23 upon 17 है, 18 upon 35 है, then you have to multiply this and then you have to divide it from this and you will find your answer. But इतना नहीं भी करोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा, आप जानते हो कल 23 upon 17 में 18 upon 35 की मल्टीप्लाई कर रहा है, तो 18 upon 35 में क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि आपको सेम रिजल्ट मिले? तो जाहिर सी बात है 23 upon 17 में तो करेंगे, ठीक है? ओके तो यू विल सॉल्व दिस आल्सो. क्वेश्चन नंबर 4. अब जो दो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स. व्हाट डू यू मीन बाय मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स? तो और इसको देयर इज अनदर नेम ऑफ दिस रेसिप्रोकल, ठीक है? तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को हम लोग रेसिप्रोकल भी कहते हैं. तो प्रॉपर्टी बेटा आप शायद आप बताइए, पहले देख लो. इफ ए बाय बी इज अ नंबर, ओके, एंड यू मल्टीप्लाई इट बाय रिवर्सिंग द डिजिट, मींस इफ यू मल्टीप्लाई इट बाय बी बाय ए. Okay, if a by b is a number and you multiply this by the reciprocal of this number, means b by a, what you will get? You will get 1. How? A will reduce this a and b will reduce this b. Okay, a is a factor of this a and b is a factor of this b. All are a divided by a, 1, b divided by b, 1. What you will get? 1. So this is called multiplicative inverse. Means if a question is asking from you what is the multiplicative inverse of 1 by 2 or 3 by 2, what is the multiplicative inverse of 3 by 2? Means it is simply asking what is the reciprocal of 3 by 2. ठीक है? मुंडी नीचे पैर ऊपर कर देना आपको. मुंडी नीचे पैर ऊपर, सॉल्व हो जाएगा, आंसर आ जाएगा. क्लियर? मींस दिस इज नोन एज मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स. ठीक है, सर को पैर की जगह ला दो, पैर को सर की जगह ला दो, तो यू विल फाइंड द मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ योर नंबर. तो मैंने एग्जांपल लिया है एक, अभी मत सोचेगा कि क्वेश्चन में भी यही दिया है, क्वेश्चन में ये नहीं दिया है. क्वेश्चन में 13/25 है, 13/25, एंड इट इज आस्किंग फ्रॉम यू दैट व्हाट इज द रेसिप्रोकल ऑफ 13/25. तो व्हाट इज द रेसिप्रोकल ऑफ 13 अपॉन 25? द रेसिप्रोकल ऑफ 13, जस्ट राइट अ स्टेटमेंट, द रेसिप्रोकल ऑफ, राइट इट, द रेसिप्रोकल ऑफ
13 अपॉन 25 इज 25 अपॉन 13. क्लियर? आप बस यही लिख दोगे कि रेसिप्रोकल ऑफ 13 अपॉन 25 इज 25 अपॉन 13. क्लियर? मींस डिनोमिनेटर विल बिकम न्यूमरेटर एंड न्यूमरेटर विल बिकम डिनोमिनेटर. दैट्स इट. तो ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया. अच्छा, अब एक क्वेश्चन और दिया है जो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, और फर्दर यू हैव दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिकॉज फर्दर इसका बहुत यूज है बेटा. तो आप इसको ध्यान से समझ लो और रीजन भी जान लो कि ऐसा क्यों होता क्यों है. क्वेश्चन बेटा देखो क्या दिया हुआ है. क्वेश्चन दिया है फाइंड द वैल्यू ऑफ 5/8 - 1. ठीक है, अब कैसे वैल्यू फाइंड करें भाई, पावर निकालनी है. अब अगर लिखा होता कि 5/8 power 2 फाइंड करो, हम कर देते ना. पावर 2 का मतलब वी हैव टू मल्टीप्लाई द सेम नंबर ट्वाइस, मींस इक्वल्स दैट 5/8 × 5/8, यही तो मतलब होता ना इसका. तो आप इजीली कर देते इसको 25/64 हो जाता. अगर यहाँ 3 रहता तो हम 3 टाइम्स मल्टीप्लाई कर देते, 10 रहता हम 10 टाइम्स. लेकिन यहाँ तो 1 भी नहीं है सर, यहाँ तो -1 है. हाउ विल डू दिस, करें क्या इसके साथ, क्या करें इसके साथ भाई. माइनस भाई, जब तक ये माइनस हटेगा नहीं ना तब तक आप सॉल्व कर नहीं पाओगे. साफ साफ बात है, क्योंकि -1 कैसे, कहाँ जाए -1 में हम, मतलब कैसे वैल्यू आएगी -1 में, कैसे कोई रोटी खाता है, नहीं खा सकता. तो वॉट वी हैव टू डू, वी हैव टू एलिमिनेट दिस माइनस. हम इस माइनस को एलिमिनेट करना, हटा दो अपनी नज़र से, दूर कर दो उसको. कैसे दूर हो गए नज़र से, देखो बेटा ये याद रखिएगा, इफ यू हैव टू एलिमिनेट माइनस फ्रॉम पावर, ठीक है, अगर पावर में से, एक्सपोनेंशियल पावर में से आपको ये माइनस को एलिमिनेट करना है, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू चेंज द प्लेस, यू हैव टू रिवर्स द प्लेस ऑफ द फ्रैक्शन और द रेशनल नंबर. आपको अपने रेशनल नंबर के प्लेस को, आपके रेशनल नंबर के रेशनल नंबर को बेसिकली रेसिप्रोकल करना होगा, इसका रिवर्स कर देना होगा. मींस यू हैव टू मेक 8 न्यूमरेटर एंड 5 एज अ डिनोमिनेटर. क्लियर? मींस -1 कैसे खाएगा, कौन खाएगा -1 को भाई, जैसे ये उल्टा हुआ, पता है गंदी चीज मुंह में जाती है तो कैसे निकलेगी भाई. अब कुछ अंदर चला गया तो कैसे निकालते, उसे झुक के ही तो निकालते हैं हम लोग. ठीक है, तो वही बात है, जैसे इस माइनस को खाने के लिए क्या करोगे, हम उल्टे हो जाएंगे भाई. 1 निकलता तो हम वैल्यू निकाल देते, अब तुम -1 दे रहे हो, उल्टी वैल्यू दे रहे हो हमको, तो हम भी उल्टे हो जाएंगे ना, तो हम भी उल्टे हो जाते हैं. ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा, ये 8/5 आ गया. क्लियर? अब क्या है, आओ भाई, अब 1 है ना, उल्टे को सीधे कहते हैं ना कि घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी कर लो, तो वही कर ली हम लोगों ने भाई. 5/8 था, चुपचाप शांति से खड़े थे, तो आप सर पर -1 लगा के चले गए, तो रुको अब हम उलट जाते हैं, अब हम 8/5 हो गए, अब तो खा गए माइनस को आपके, अब माइनस खत्म. व्हाट यू गेट 8/5 power 1. 1 मींस 1 तो 1 है. ठीक है, अब देखो बेटा, अब पावर 1 है मतलब कितनी टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे 8/5 का, 1 टाइम्स ही करेंगे ना, तो 8/5 का 1 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे मतलब 8/5 ही रह जाएगा. तो दिस इज योर आंसर. क्लियर? आंसर बहुत छोटा सा है लेकिन ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको याद रखिएगा बेटा कि इसी माइनस को हम एलिमिनेट करने के लिए, इफ वी हैव टू एलिमिनेट दिस नेगेटिव साइन फ्रॉम द पावर, वी हैव टू रेसिप्रोकल आवर फ्रैक्शन. हमें अपने फ्रैक्शन को रेसिप्रोकल करना पड़ेगा इफ यू हैव टू एलिमिनेट द माइनस. ओके, तो क्वेश्चन नंबर 6 वी हैव डन. क्वेश्चन नंबर 7 इज जस्ट वेरीफाई द फॉलोइंग, तो यू विल वेरीफाई इट बाय द गिवन प्रॉपर्टीज. क्वेश्चन नंबर 8, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, नेम द प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीप्लीकेशन इलस्ट्रेट बाय ईच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब बेटा देखो, आपको क्वेश्चंस दिए, क्वेश्चन 1, 2, 3, 4, 5, 6 पार्ट्स हैं इसके. अभी हर पार्ट में यू हैव गिवन सम क्वेश्चंस, एंड व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू नेम द प्रॉपर्टी. जो इलस्ट्रेशन आपको दिया, यानी कि जो नंबर्स दिए हैं, जिस वे में आपका क्वेश्चन रिटन है ना, उस बेस पे कौन सी प्रॉपर्टी उस पे अप्लाई होगी, यू हैव टू नोटिफाई दैट ओनली. ओके, व्हाट यू हैव टू नोटिफाई, यू हैव टू जस्ट नोटिफाई व्हाट टू विच प्रॉपर्टी द क्वेश्चन बिलोंग्स टू, सॉरी द क्वेश्चन बिलोंग्स टू. तो प्रॉपर्टीज ध्यान से पढ़ लीजिएगा,
मैं बता रहा हूँ आपको, मैं पढ़ाया भी हूँ और नहीं भी पढ़ाया हूँ, तो मैंने बताया कि एडिशन और सब्सट्रैक्शन की तरह सिमिलर है। तो आप प्रॉपर्टीज़ पे एक बार रिवर्स फिर से जाइए, पेज टर्न करिए, वहाँ प्रॉपर्टीज़ लिखी हैं, वहाँ एग्जांपल्स लिखे हैं, बस समझ में आ जाएगा आपको, विल गेट द आइडिया कि ऑन विच प्रॉपर्टी योर विच क्वेश्चन बिलोंग्स टू। ठीक है, तो आपको प्रॉपर्टीज़ और क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो यू हैव जस्ट टू राइट द प्रॉपर्टीज़ लाइक -7/5 × 0 = 0, तो दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स ऑफ जीरो। ओके, देखिए आपके जस्ट पेज आप जैसे टर्न करो ना, मल्टीप्लीकेटिव प्रॉपर्टी ऑफ जीरो लिखा हुआ है आपके बुक में। ठीक है, तो जस्ट पहले एक पेज ही पहले लिखा हुआ है, तो आप ऐसे ही फाइंड आउट कर लोगे कि कौन से क्वेश्चन से कौन सी प्रॉपर्टी बिलोंग करती है और आप उसको राइट कर दोगे। आखिरी क्वेश्चन 9th क्वेश्चन फिल इन द ब्लैंक्स है, तो फिल इन द ब्लैंक्स तो भाई आप पढ़ो, द प्रोडक्ट ऑफ रेशनल नंबर एंड इट्स रेसिप्रोकल इज, तो अभी हमने पढ़ा कि अगर कोई रेशनल नंबर है उसका और एक उसके रिवर्स उसके रेसिप्रोकल का अगर आप प्रोडक्ट करते हो, प्रोडक्ट मींस क्या होता है, इनटू, तो क्या आता है, वन। तो ये ऐसे ही बेस्ड क्वेश्चन से बेटा जो भी मैंने पढ़ाया है उसी बेसिस पे फिल इन द ब्लैंक्स बने हुए हैं, जो लैंग्वेज हमने यूज़ की है, जो जो भी चीज़ें हमने हिंदी इंग्लिश दोनों में मिला करके समझी, अंडरस्टैंड व्हाट वी हैव अंडरस्टैंड, ऑन दैट बेसिस यू हैव टू फाइंड, यू हैव टू फिल द ब्लैंक्स इन योर बुक। तो क्वेश्चन 8 एंड क्वेश्चन 9 तो आप बुक में कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे रहा हूँ कि यू कैन डू क्वेश्चन 8 ऑल्सो इन बुक, कॉपी में करोगे तो वेल एंड गुड है, आप थोड़ा और अच्छे से समझ जाओगे, बट आप क्वेश्चन 8 एंड 9 कर सकते हो बुक में, एंड रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन यू हैव टू डू इन द कॉपी। सो राइट द होमवर्क 1D फ्रॉम क्वेश्चन 1 to 7, क्लियर, 1D क्वेश्चन 1 to 7 इन CW। घर पे कोई काम नहीं है, चुपचाप करते रहो। ठीक है, तो ये आपका होमवर्क हुआ बेटा, थैंक यू।